गाते को जोहार और इन मनोरम हंसदा और आपे पे नाम तबना सांथाली टेक्निकल ठीक है। तो गाते को हुई तबना जे अब कुछ गाते को कमेंट ले तबना बार बार को कमेंट के वीडियो में तबना उनको को लिया जे रोस्टिंग दो भागिया से खराबा। तो लय पे रोस्टिंग दो भागी गया तो रोस्टिंग बाय खराबा और किचुअन को ले तबना जे रोस्टिंग रे खराब भाषा यूज बाय गनवा और नोआ कना रोस्टिंग दो जब तो खराब भाषा बाम यूजा मजा बाय हिजुआ और उनकान वाट हो लगा गया तो तबे कते ना मजा हिजुआ रोस्टिंग दो। और हिंदी को बात का तबन पे अब सांताल का सांताल का आधार पे आपे रोस्टिंग का तबन पे तो गाते को हुई कना किछु वीडियो दिखा पे तो वीडियो ना आपे नेल कते के पे ठिका दाड़े तबना जे रोस्टिंग दो ओका भाव इदी लिखान गानवा ठीक है। तो वीडियो बो नेल गाते को वीडियो में पेल के जे मिट्टी सुपर स्टार मेन दाड़े खान और अब चेदा रोस्टिंग बाबन मेन दाड़े तो उनी जुदी उनी होड़ उनकान कथा मेन दाड़े तो रोस्टिंग होड़ दो नवा दो साब गया। तो जुदी रोस्टिंग होड़ उनकान खतरनाक साब कते मेन गया जे उनी दो तीन प्रकार ते नवा दो युतुम किदिया जे जुदी एटा होड़ सला फोटो कना कि बा हंका से नंका जमन्यू से चेदे कुमड़ू किया से दुनिया भर ना रोस्टिंग में पे बड़ाई गया तो उना को आगुया। तो इन बइन ले तबना ठीक है। तो मरांग होड़ जुदी मेन दाड़े कना और रोस्टिंग होड़ दो चेदा बाय मेन दाड़े तो काटिज होड़ दोबन माना को और सेना होड़ दोबन बाबन माना को ओना दो बांग रोस्टिंग दो ताक को नाम का एखन को रोस्टिंग गया ठीक है। तो उनको तो नेल कते को रोस्टिंग अथड़ी दो बांगा। तो इन पर फिर मिटन वीडियो दिखा पे गन तो ओना वीडियो ला नेल मेन लिखाय दो बोले रोस्टिंग या माने दो एकदम बेइज्जती दो बांग हुई कना नोआ रे मतलब दो हुई एंटरटेन। तो आमा एंटरटेन रे होड़े दुगु कान खाय तो ओना दो एंटरटेन रे दो बांग लिखा लेकिन मी बार ने तो सुर दिन बुन नेल के को कि मी बार मिटे उनकान यूट्यूब चैनल अब सामने रे हेलना कि अटी बड़ी बोले अब समाज लगी अटी बड़ी नोआ दो ये रोस्टिंग थे कानते बोले नुका तो अब ये दो बांग गानो हिंदी रे को जहां लकाएगी जहां को रोड तना बड़ी गाली को एमो मेनका संताली रे तो गाली दो अडी अपमानजनक बात कना थे। तो एकदम बोले मौज ही जोड़ना एंटरटेनिंग हुई जोड़ना ये नहीं कि गाली गलोज एकदम पेरे कदा ओना दो बांग हुई जोड़ना एकदम एंटरटेनिंग पे एकदम मौज जोक्स हो तो अरे छोटा छोटा बात रे अडी मौज जोक्स तो लेकिन उनी नुकु पिया यूट्यूबर मिठन दुड़ुब कते को लई केआ जे खराब भाषा यूज बाय गनोआ और नुकान जहां की कटी कटी जोक अडी बेस उडुकुआ लई ako तो बेस दो नवा कना जे रोस्टिंग दो किछु खराब भाषा यूज लेना के रोस्टिंग दो मजा बुझा और नवा कान तबना जे रोस्टिंग दो उनका रागारागी मेनोआ रागारागी बाम मेन लेखा जुत मजा बाय बुझा आपी लेब कना जुदी होर मारी जम सनाया उनी तो झालना के मजा बुझा और रोस्टिंग दो नवा कना जब तक हम तोकड़ बाज बाम रोस्टिंगा मजा बाय बुझा। रोस्टिंग दो नवा कना मिड हिसाब तो रोस्टिंग दो प्रमोट हो कना जे जहां रोस्टिंग करा उनी हो सुपर स्टार बना और मिड हिसाब रोस्टिंग दो जहां की जहां तना ऑडियंस मेना का उनको को एंजॉय कना जे रोस्टिंग तो नोंका जिनिस कना और रोस्टिंग रे रागी लेन खान दो बाय गनोआ जे ओना वीडियो रे जदी किछु गन होड़ खुशी को नाम मेया और अब रागी ना चे दरकार। तो गाते को हुई बना रोस्टिंग दो आड़ी प्रकार को रोस्टिंगा तो उनको को मेन किया जे खराब भाषा और उनको ना वीडियो रे फुल को मेन का जे साño यूट्यूबर ᱧᱩᱛᱩᱢ को हताव का हिंदिया लेक उनी दो हाना नवा कथा मेन दाड़ेया और अब सांताल ते दो बांगला ओना बांगला किछु गान दो एला हो दाड़ेया बांग हुआ पारिया वीडियो दिखा पे तबना रोस्टिंग होड़ दो ताक गे को पंजाया रोस्टिंग दो अलग अलग दो चला और रोस्टिंग दो गोरसा हो चला रोस्टिंग दो कोई ठिकाना बचुना जे ओका भाव रोस्टिंग हुआ वीडियो ओकाल का भाव निरुआ ओना भाव रोस्टिंग हुआ। तो गातिंग दो एक्चुअली भागी गया जहां तिनंग होड़ गे जे यूट्यूबर बन हेज कना जहां सेना यूट्यूबर को जहां इच्छा बन मेन चो को ओना के बन मेन चो को और उनका के बन उनको बन अपलोड चो को ओना दो नियम बांग कना उनको दो रोस्टिंग जरूर लगती कान गया तबे कते आको को सुधरआ। तो रोस्टिंग सना पे रोस्टिंग दाड़े को पे किछु आपे निये को इस्तेमाल तबन पे जहां के ओरा करे व्यवहार जहां भाषा को गानवा ओना को भाषा ते इदी तबन पे तो आपे रोस्टिंग चैनल आराम से बनाव दाड़े तबना और नु जदी जहां तने यूट्यूबर कान गया आपे सुपर स्टार पे हुई और जहां होड़ के पे हुई ठीक है। जदी आपे पे मेन दाड़े खान पे आजम लगी हो दाड़े दोहय तपे जुदी आपे मेन दोपे दाड़ेया आजम दो बापे दाड़ेया तो आपे लगी ते मिटे असुविधा हुई दाड़ेया जुदी नोआ काटी यूट्यूबर कि सेना यूट्यूबर नोआ को जहां वीडियो नेल गतना नोआ को जुदी आपे विपरीत को रोस्टिंग पे तो आपे दो इंजो बुरा पे मनेया ओना दल पे मनेया जुदी आपे पे मेन दाड़े कना रोस्टिंग लगी हो आपे आजम रे तैयार ताहेन तबन पे तो मेन चीज नोआ कना जुदी आपे इन के इन जुदी सांथाली टेक्निकल मनेया इन सेन उन खराब कमेंट हिजु कना बेस कमेंट हिजु कना तो इन उनको चेदा बुरा बाñ मने को अलग कमेंट दाड़ेया ठीक है अलग इन बारे वीडियो को बनाव दाड़ेया जहां तिनंग आपे सोशल मीडिया रे पे कामिया जुदी आपे बेस तहन सना पे लहा आपे उहर चिंता ले तबन पे ना भाषा यूज पे तो ठीक गया आपे सेना यूट्यूबर हुई काटी यूट्यूबर हो सोशल मीडिया रे मेन करते आपे वीडियो अड़क तपे तो आपे बेस तहन तपना और जुदी
आपे पे मेन दाड़ेया और कटी यूट्यूबर चेदा बाको मेन दाड़ेया ओनातिन मेदा पे जहां हर गे जुदी आपे पे मेन दाड़ेया आजम लगी दाड़े दोय तबन पे तो एनखान ठीक गया और नोआ वीडियो जुदी कुछ बुझाव के जरूर लाइक तबन पे चैनल सब्सक्राइब तबन आ छोटा सा बेल आइकन प्रेस करके नेक्स्ट वीडियो रे बाय बाय।